فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, आजीजान गिरामी, हम और आप जिस महीने से गुजर रहे हैं और जो महीना तकरीबन आधे से ज़ायद हमने तय कर लिया है, इस महीने का नाम रबीउल अव्वल का महीना है। रबीउल अव्वल ये इस्लामी साल के लिहाज से और इस्लामी तारीख के लिहाज से तीसरा महीना है। तो जिस तरह से और भी महीने हैं, इसी तरह से ये भी महीना है, लेकिन इस महीने को एक तारीखी हैसियत हासिल है। इस तारीख की वजह से ये महीना एक नुमाया और मुमताज़ तमाम महीनों से नज़र आता है। और वो क्या? वो ये कि हमारे अरब के पैगंबर खातमुल अंबिया वल मुरसलीन, इमामुल अंबिया, सरवर कायनात, सरकार दो जहां, अहमद मुश्तबा, मोहम्मद मुस्तफ़ा, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद हुई। और अल्लाह ताला ने इसी महीने को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का भी महीना बनाया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी महीने में वफात भी पाए और इसी महीने में अल्लाह के रसूल की विलादत भी हुई। मुत्तफ़का फैसला है, एक दो को जोड़े बगैर, कि यह महीना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का भी महीना है और यह महीना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का भी महीना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस पैगाम को लेकर के आए और आपकी बैसत के मकासद क्या हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस करने के पीछे राज क्या है, उम्मत को किस डगर पर लाना है और उम्मत को किस रास्ते पर लाना है, ये बिल्कुल आया है। ये आप किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह से बिल्कुल वादे है आपके सामने कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी 23 साल ज़िंदगी 63 साल में 23 साल जो नबूवत की ज़िंदगी है, इस नबूवत की ज़िंदगी में हजरात सहाबा को और 1,24,000 ऐसे रिजालेकार तैयार किए कि जिस में से एक एक सहाबी पूरी दुनिया में गश्त लगा लगा करके और पूरी दुनिया में घूम घूम करके और पूरी दुनिया में चल चल करके इस्लाम के पैगाम को आम किया, अल्लाह के रसूल के पैगाम को आम किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत, नबूवत और अल्लाह की किताब को आम किया।
یہ مقاصد نبوت ہے اور یہ مقاصد رسالت ہے، اس کے علاوہ اور بھی جو کچھ ہوں گے یہ سب باطل گردانے جائیں گے، اس کے علاوہ اور بھی جو کچھ ہوں گے وہ سب کے سب گمراہی اور سب کے سب ضلالت کہلائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کو تیار کیا تھا اس بنیاد پر اور اس عنوان پر کہ تم اللہ کے رسول کے نام پر اور اللہ کے نام پر اپنے آپ کو مٹانے والے بن جاؤ، یہ مقصد تھا حضرات صحابہ کو تعلیم دے کر کے پوری امت مسلمہ کے لیے، کہ پوری امت مسلمہ کو چاہیے کہ وہ اللہ کے رسول پر جان نثار کرنے والے بنے، وہ اللہ کے رسول کے پیغام پر عمل کرنے والے بنے، وہ اللہ کے رسول و اللہ کی کتاب قرآن پر عمل کرنے والے بنے، ضلالت سے الگ، بدعات سے الگ، خرافات سے الگ ہو کر کے اپنی دنیا خود نہ بنائے، بلکہ جو اللہ نے اپنا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا اسوہ پیش کیا ہے اور اپنا نمونہ پیش کیا ہے اس نمونے پر عمل پیرا ہونا، یہ اصل مقصد زندگی ہے، اسلام کا یہی پیغام ہے۔ ایک ایک صحابی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی تربیت پر، حضرت زید ابن دسنہ بڑے مشہور صحابی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ایسے بھولے ہوئے تھے اور اللہ کے رسول کے محبت میں ایسے دیوانے تھے کہ انہیں سفیان جو ابھی ایمان نہیں لائے تھے انہیں پکڑ کر کے ان کے قتل کی تیاری کی جا رہی ہے، ساری چیزیں سارے سامان مہیا کر دیے گئے، حضرت زید ابن دسنہ کو میدان میں لے آیا گیا، سارے لوگ موجود ہیں، ساری قوم موجود ہے، حضرت زید ابن دسنہ کے پاس وہ جلاد بھی موجود ہے جو اپنی تلوار سے ان کا سر قلم کرے گا۔ اس وقت سفیان حضرت زید ابن دسنہ سے پوچھتا ہے کہ زید ابن دسنہ کیا تم یہ پسند کرو گے کہ تمہاری جگہ اللہ کے رسول ہو اور تم قتل سے محفوظ کر دیے جاؤ، قتل سے معمول کر دیے جاؤ اور تم آرام سے گھر میں بیٹھے ہو؟ تو زید ابن دسنہ نے کہا کہ خدا کی قسم میں تو اتنا بھی پسند نہیں کروں گا کہ میں اپنے گھر میں موجود رہوں اور اللہ کے رسول کے پیر میں اور تلوے میں ایک کانٹا بھی چوبے۔ یہ حضرات صحابہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا تیار کیا تھا، اور یہ مقصود صرف صحابہ سے نہیں بلکہ کل قیامت تک آنے والی ساری امت مسلمہ سے یہی مقصود ہے، اور ساری امت مسلمہ سے یہی مطالبہ ہے۔ حضرت ابن مسعود کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول کے حکم کی اتباع میں دیوانے تھے، ان کی مجال نہیں تھی کہ اللہ کے رسول کچھ کہہ دے اور ہم اس کے خلاف کر دیں۔ روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول ایک مرتبہ منبر پر کھڑے ہو کر کے خطبہ دے رہے تھے اور خطبہ دیتے ہوئے کچھ لوگ کھڑے تھے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو حضرات کھڑے ہیں بیٹھ جائیں، تو حضرت عبداللہ ابن مسعود ابھی دروازے پر ہیں جہاں چپل اتاری جاتی ہے، وہاں تک ان کی آواز پہنچی، اللہ کے رسول کی آواز پہنچی، وہ وہیں بیٹھ گئے چپل کے پاس۔ صحابہ نے کہا، دوستوں نے کہا کہ یہ تو حکم ان لوگوں کو ہے جو اندر ہیں، یہ تو ان لوگوں کو ہے جو ادھر ادھر کھڑے ہیں، آپ تو ابھی ظاہر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول کا حکم میرے پاس آ جائے اور میں اس کی ایک منٹ بھی اور ایک سیکنڈ بھی اس کے خلاف ورزی کروں، یہ ہمارے لیے، یہ ہم سے برداشت نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے جو نمونہ پیش کیا ہے اسی نمونے کے مطابق ہمارے اور آپ کی زندگی ہو، اسی نمونے کے مطابق ہم اور آپ اپنی زندگی کو لے جا رہے ہوں، تب حقیقی معنوں میں ہم کامل مومن کہلائیں گے، تب حقیقی معنوں میں ہم کامل ایمان والے، کامل اسلام والے، قرآن والے، سنت والے کہلائیں گے۔ اور اگر ہمارا یہ حال رہا کہ ہم کبھی تاریخ وفات منانے لگے، ہم کبھی تاریخ ولادت منانے لگے، ہم نے کبھی کسی دن کو متعین کر لیا کہ یہ دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن ہے، یہ دن اللہ کے رسول کی وفات کا دن ہے اس میں سوگ منایا جائے، یہ دن اللہ کے رسول کی ولادت کا دن ہے اس میں جشن منایا جائے، اسے عید میلاد النبی کا نام دیا جائے اور اس میں ہم چراغا کریں عید منائیں، یاد رکھیے یہ سب کے سب گمراہی ہے، یہ سب کے سب ضلالت ہے، یہ سب کے سب بدعات اور خرافات میں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ اپنی وفات پر کسی کو سوگ منانے کا حکم دیا اور نہ اپنی تاریخ ولادت پر کسی کو عید منانے کا حکم دیا۔ اسلام میں صرف اور صرف دو عیدیں ہیں جو اللہ کے رسول نے منایا ہے اور جس کے منانے کا اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے، ان دو عید کے علاوہ کسی اور تیسری عید کا ایڈ کرنا اور کسی اور تیسری عید کو شامل کرنا یہ گمراہی اور ضلالت ہے۔ ہمیں اپنا دماغ نہیں لگانا ہے،
हमें अपने कयास नहीं दौड़ाना है, हमें अपनी अकल नहीं लगानी है। हम हजरत सहाबा से ज़्यादा मोहब्बत वाले नहीं हो सकते, हम हजरत सहाबा से ज़्यादा कामिल ईमान वाले नहीं हो सकते, हम हजरत सहाबा से ज़्यादा मुत्तबे रसूल नहीं हो सकते। जब हजरत सहाबा ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से और हजरत सहाबा के अमल से जब ये चीज़ें साबित नहीं, जब ये चीज़ें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और सहाबा के दौर में जब ये चीज़ें साबित नहीं, तो फिर हम कौन होते हैं कि इन चीज़ों को अपने तरफ से ईजाद करें और फिर उसके बाद ऐसे ऐसे खुराफात मनाए जाए जो खुराफात शिर्क और बिदअत तक पहुँचाता है। और याद रखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिदअतियों पर लानत भेजी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि छह लोग वो हैं जिन पर अल्लाह ताला लानत बरसाता है, चाहे वो हरम में क्यों ना हो, हरम में होगा तो भी उस पर लानत बरसाई जाएगी, हरम से बाहर होगा तो भी लानत बरसाई जाएगी। उसमें से एक मुबतदी बिदाती, बिदात क्या है, कुल अम्र उहदिस फी अम्रिना हादा मा लैस मिन्हु फहुवा रद्द। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि हर वो काम जो जिसका ताल्लुक इस्लाम से ना हो, जिसका ताल्लुक शरीयत से ना हो, जिसका ताल्लुक किताबुल्लाह सुन्नत रसूलुल्लाह से ना हो, आज जिसका कोई नमूना हजरत सहाबा के दौर में और तबे ताबईन के दौर में जिसका नमूना जिसकी मिसाल ना मिले, उसका ईजाद करना मिन हैसुल इस्लाम, उसका ईजाद करना मिन हैसुल शरा हराम है, बिदअत है, और ऐसा करने वाला गुमराह कहलाएगा। और अगर आप तारीख का मुताला करेंगे और आप अगर बनजर गैर किताबों का मुताला करेंगे तो देखेंगे कि ये शुरू दौर में ये ईद मिलादुन नबी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख पर, सबसे पहली बात की तारीख विलादत क्या है, लोगों में ये मशहूर है कि तारीख विलादत 12 तारीख है, गलत है, तारीख विलादत 12 तारीख नहीं है, तारीख वफात 12 लोगों ने लिखा ये भी गलत है, तारीख वफात बाद लोगों ने कहा है कि एक रबीउल अव्वल, बाद में 2, बाद में 6 और 7, 12 वाली बात महज मशहूर है, किसी एकाक ने लिखा है, अक्सर ने इसे गलत लिखा है। और इसकी गलती साबित क्या है शमसी तारीख के लिहाज से भी और कमरी तारीख के लिहाज से भी कि 12 तारीख विलादत तो सिरे से है ही नहीं, तारीख वफात भी नहीं है। वो कैसे, वो फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस साल वफात हुई उस साल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो यौम अरफा हज का जो खुतबा था, यौम अरफा 9 तारीख को जुमा का दिन पड़ा था, तो जब ज़िलहिज्जा 9 तारीख जुमा का दिन पड़ेगा इस लिहाज से अगर आप जोड़ेंगे तो ये जोड़ते हुए ये पहुँचेगा कि 12 तारीख किसी भी लिहाज से, चाहे तारीख 9 की हो, चाहे तारीख 30 की हो, चाहे मुकम्मल तारीख आप 29 का ले लें, चाहे मुकम्मल तारीख आप 30 का ले लें या बाद 29 का बाद 30 का, किसी भी लिहाज से 12 तारीख को तारीख वफात नहीं बनती। क्यों, इसलिए कि इतना तो तय है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात सोमवार के दिन हुई 9-10 बजे के दिन, तो ये सोमवार का दिन 12 तारीख को सिरे से आता ही नहीं, तो 12 तारीख ये तारीख वफात है ही नहीं, न हिसाब कमरी लिहाज से न शमसी लिहाज से, किसी भी फुकहा ने मुहद्दिसिन ने उलमाए सल्फ ने नहीं लिखा, ये महज मशहूर है। और तारीख विलादत तो सिरे से है ही नहीं, जो लोग ईद मिलादुन नबी मनाते उनके अकाबिर, उनके उलमा और उनके बड़े लोगों ने भी 8 और 9 की तारीख लिखी है तारीख विलादत, और मुस्तरद बात भी यही है कि ये तारीख विलादत 9 है, और जो इख्तलाफ हुआ 8, 9, 10, 11, एक मुहद्दिस है इब्न अब्दुल बर, इन्होंने सारी रिवायतों को लेकर कहा कि ये सारी रिवायतों में जहाँ ये सब सबके कलम है हदीस, और सही बात यह है कि तारीख विलादत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो 9 तारीख है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं तारीख विलादत 12 तारीख को मना रहे, ईद मिलादुन नबी कर रहे, जश्न और चरागा कर रहे। इसका सबसे पहला मूजिद कौन है, सन 604 में सबसे पहले ये तारीख ये ईद मिलादुन नबी मनाई गई। मोसिन शहर का एक बादशाह था मुजफ्फरुद्दीन कौकरी, इराक़ की तरफ कोई शहर मोसिल है वहीं का एक बादशाह, अरबल एक इलाका, उस इलाके का वो बादशाह था, उसका नाम था मुजफ्फरुद्दीन कौकरी। मुजफ्फरुद्दीन कौकरी ने सबसे पहले ये ईद मिलादुन नबी मनाया, और उसने कैसे मनाया, उसको भी एक बिदाती आलिम उन्होंने फतवा दिया, उस बिदाती आलिम का नाम
उमर इब्न दहिया अबुल खत्ताब है, इसने एक किताब लिखी अत्तनवीर फिल बशीर फी मौलिद अल बशीर वन नदीर, अत्तनवीर फी मौलिद अल बशीर वन नदीर। उन्होंने इस किताब को लिख करके साबित किया और इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख विलादत पर ईद मिलादुन्नबी के मनाने को जायज बल्कि मुस्तहब करार दिया और बादशाह उस पर खुश होकर उसे 1000 इनाम भी दिया, 1000 दिरहम। तो ये 604 हिजरी में सबसे पहले ये ईद मिलादुन्नबी मनाई गई। और ये बादशाह जो था मुजफ्फरुद्दीन कौकरी, इसकी वफात सन 630 में है। और ये जो आलिम जिसने फतवा दिया था और जिसने जवाब और इस्तेहबाब की बात कही थी, इसका इंतकाल सन 633 में है। आप आइए पीछे की तरफ कि क्या 600 से कबल किसी ने ईद मिलादुन नबी मनाया है, क्या 600 साल से कबल किसी के किसी भी आलिम से और किसी भी मुअतबर आलिम से इसका सबूत मिलता है। हजरत सहाबा का दौर 110 साल तक रहा, 110 साल तक हजरत सहाबा का दौर मिलता है। तकरीबन 300 हिजरी तक ताबईन और अतबाए ताबईन रहे हैं। तकरीबन 400 तक सहाय सित्ता जो हदीस की बड़ी किताबें हैं और इसके अलावा भी आप जो दूसरी किताबें हैं, सन 400 हिजरी तक मुदव्वन हो चुकी थी। 240 तक अइम्मे अरबा के फिक्र ये मुदव्वन हो चुकी थी। इन तमाम के दरमियान अगर आप मुताला करें और इन तमाम को अगर खंगालें और इन तमाम में देखें तो कहीं एक फकीह भी, कोई एक इमाम भी और कोई एक मुअतबर आलिम दीन भी इस बात को नहीं लिखेगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो विलादत की तारीख है उस तारीख विलादत में हम ये सब खुराफात और बिदात और मकरूहात करें। तो इसका सबसे पहला करने वाला यही मोसुल शहर अरबल शहर अरबल इलाके का बादशाह मुजफ्फरुद्दीन कौकरी और इसका फतवा देने वाला बिदाती आलिम, जिसके बारे में बाद लोगों ने यह भी लिखा कि शिया आलिम था, शिया मसलक से इसका जहन मुतासिर था। इसने फतवा दिया आप सबसे पहली ईद मिलादुन्नबी सन 604 में मनाई गई। और वफायतुल आयान इब्न खल्लकान की एक किताब है, इन्होंने तो लिखा है बादशाह के बारे में कहा ना मुसरिफन मुबजिरन बे इंतहा पलवे दर्जे का फजूल खर्ची इंसान था बादशाह। और इससे उमर इब्न दहिया अबुल खत्ताब के बारे में लिखा है काना कबीहन फिस्सलम काना वकीहन फिस्सलम, असलाफ और उलमा के बारे में बदजुबान और बदगो था। वकाना युसीउल अदब मअल अइम्मतिल किराम, और अइम्मे किराम के साथ बेअदबी किया करता था। वकाना यअमुरुन्नास अन यफअलू बिक़ियासिही, और लोगों को यह हुक्म देता था कि जो मैं कहूँ उसी पर अमल करो। ऐसे शख्स ने सबसे पहले यह ईद ईजाद की, फिर उसका चला। और चूंकि इसका जाहिर तो बहुत हुस्न जमाल के साथ है, कौन शख्स कहेगा कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख की विलादत पर खुशी ना मनाएं? कौन शख्स कहेगा? सही बात है कि कोई पूरे साल में और 365 दिनों में कोई दिन अगर काबिले बरकत और कोई दिन अगर मुबारक दिन हो सकता है तो वह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन हो सकता है। कोई दिन अगर ऐसा हो सकता है कि जिसमें हम खुशी मनाएं, कोई दिन अगर ऐसा हो सकता है कि जिसमें हम चरागा मनाएं, कोई दिन ऐसा हो सकता है जिसमें हम ईद मनाएं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन हो सकता है। लेकिन ये विलादत के दिन में चरागा करना, विलादत के दिन में जश्न मनाना और विलादत के दिन में दूसरे महफिलें सजाना, इनका सबूत चूंकि अल्लाह के रसूल के दौर से, सहाबा के दौर से, ताबईन और अतबाए ताबईन के दौर से नहीं मिलता, हम नहीं करेंगे। इसलिए इसको खूब अच्छी तरह से समझ लेने की जरूरत है कि तारीख विलादत क्या है और तारीख वफात क्या है। तारीख विलादत 9 तारीख बिल इत्तेफाक, जो हजरात ये चीजें करते हैं ईद मिलादुन्नबी 12 तारीख को मनाते हैं, उनके भी अकाबिर, उनके भी उलमा, उनके भी बड़े ने यही लिखा है कि तारीख विलादत 8, बल्कि मुस्तरद बात यह है कि 9 है और 12 ये तारीख वफात भी मुश्किल से मिलेगा। तारीख विलादत तो सिरे से है ही नहीं, कोई एक दो का एतबार नहीं होता। तारीख वफात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही महीना 12 रबीउल अव्वल
जो लिखा जाता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार के दिन तकरीबन 9-10 बजे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई, और इस 9-10 बजे वफ़ात होने के बाद पूरा सोमवार का दिन गुजरा, और उसके बाद सोमवार के बाद मंगल का दिन पूरा गुजरा, फिर उसके बाद बुध की रात को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन अमल में आई। ये ताखिर क्यों हुई? हालांकि जनाजे में ताखिर नहीं, ताखिर होने की वजह यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद बहुत सारे इख्तिलाफात होने लगे। सबसे पहला और सबसे बुनियादी और सबसे बड़ा इख्तिलाफ खिलाफत का इख्तिलाफ था। खिलाफत का ताल्लुक तो सियासत से है, खिलाफत का ताल्लुक मुलुकियत और बादशाहत से है। मुलुकियत और बादशाहत कोई आसान चीज़ नहीं। आज भी बहुत सारे मुल्कों में जब कोई बादशाह या अमीर उल मोमिनीन इंतकाल कर जाए तो उसके इंतकाल की खबर फैलाने से पहले उसका नायब मुकर्रर किया जाता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद खिलाफत का मसला दरपेश हुआ कि खलीफा कौन बनेगा। तो हजरत अंसार कहते थे कि खलीफा दो बनेगा, एक अंसार से बनेंगे, एक मुहाजरीन से बनेंगे। और मुहाजरीन कहते कि नहीं, दो बनेंगे तो ये तो आपस में लड़ जाएंगे, दो कौम हो जाएगी, बिखर जाएंगे, तफरका और इंतशार होगा। खिलाफत किसी एक के हाथ में होगी और खलीफा कोई एक होगा, चाहे वो मुहाजिर में हो या अंसार में। बहुत इख्तलाफात के बाद और बहुत सारे इंतशार के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को खलीफा बनाया गया। एक मसला ये आया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दफन किया जाए, कहाँ किया जाए, आपकी तदफीन कहाँ हो। बाद लोगों ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असल वतन मक्का है, लिहाजा मक्का में अल्लाह के रसूल की तदफीन हो, आपके जनाजे को मक्का ले जाया जाए। बाद लोग ये कहने लगे कि नहीं, बैतुल मक़दिस हज़रात अम्बिया और मुरसलीन, हज़रात अम्बिया और हज़रात रसूल की बैतुल मक़दिस ये तदफीन गाह है, ये मकबरा है, लिहाजा अल्लाह के रसूल के जनाजे को बैतुल मक़दिस ले जाया जाए, मस्जिद अक्सा। उतने में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक हदीस सुनाई। उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल ने एक हदीस सुनाई थी, अब मुझे वो अभी याद पड़ता रहा, ऐसा लग रहा है जैसे कि अल्लाह के रसूल ने अभी मुझसे कहा। अब वो ये कि अल्लाह के रसूल फरमा रहे थे कि हजरत अंबिया जहां पर दफन होना पसंद फरमाते अल्लाह ताला उसको मौत भी वही देते, लिहाजा इस लिहाज से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात जहां हुई है वहीं पर अल्लाह के रसूल की तदफीन भी हो। चुनांचे तदफीन वहीं पर हुई जिस कमरे में और जिस चारपाई पर अल्लाह के रसूल लेटे हुए थे, उस चारपाई को हटा करके ठीक उसी चारपाई के नीचे अल्लाह के रसूल की कब्र खोदी गई, न एक फिट आगे न एक फिट पीछे, दाएं बाएं कुछ भी नहीं, वो बिल्कुल उसी चारपाई के नीचे अल्लाह के रसूल की कब्र खोदी गई। उसके बाद मसला आया कि अल्लाह के रसूल को गुस्ल दिया जाए या ना दिया जाए, गुस्ल दिए जाने पर कपड़ा उतारा जाए या ना उतारा जाए, यह भी इख्तलाफ का बायस बना। बाद में चल करके फैसला हुआ कि नहीं, गुस्ल दिया जाए लेकिन कपड़ा ना उतारा जाए, चुनांचे बगैर कपड़ा उतारे गुस्ल दिया गया। फिर यह इख्तलाफ हुआ कि अल्लाह के रसूल का जनाजा कौन पढ़ाएगा, नमाज कौन पढ़ाएगा, इमामत कौन करेगा। यह अहम मसला आया कि अल्लाह के रसूल की इमामत का शर्फ कौन हासिल करेगा और किसके अंदर इतनी ताकत और कुव्वत है कि वह अल्लाह के रसूल की इमामत करे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चूंकि खलीफा बना दिए गए थे, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी में भी इमाम है, मरने के बाद भी अल्लाह के रसूल इमाम है, इमामत का मनसब अल्लाह के रसूल से सलब नहीं हुआ, लिहाजा कोई भी शख्स अल्लाह के रसूल की इमामत नहीं कर सकता। इसीलिए इमामत मनसब नबूवत है, लिहाजा नबी जब तक हयात से थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी, पूरी 23 साल जिंदगी जब तक अल्लाह के रसूल हयात से रहे कोई भी अल्लाह के रसूल से आगे बढ़ करके इमामत कर ले यह हो ही नहीं सकता। और अल्लाह के रसूल ने पूरी जिंदगी में किसी को इमामत के लिए आगे नहीं बढ़ाया है कि हाँ मैं बीमार हूँ, मैं फला हूँ या मेरी ताखीर हो रही है तो तुम आकर के नमाज पढ़ा दो, नहीं। अल्लाह के रसूल जिंदगी में रसूल ही इमाम बनेगा और जिंदगी में रसूल ही इमामत करेगा। आखिरी नमाजें मुश्किल से 17-18 नमाजें मरज वफात में अल्लाह के रसूल ने हजरत अबू बकर से कहा था कि नमाज पढ़ा, तो कुल आखिरी नमाज यानी मरद वफात में अल्लाह के रसूल ने हजरत अबू बकर सिद्दीक से कहा, वरना पूरी 23 साल जिंदगी में एक भी नमाज का सबूत नहीं मिलता कि अल्लाह के रसूल ने किसी से कहा कि तुम नमाज पढ़ा दो। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि जिस तरह से अल्लाह के रसूल जिंदगी में इमाम थे इसी तरह से मरने के बाद भी इमाम है, उनकी इमामत कोई नहीं करेगा।
तो कैसे नमाज होगी? दो दो, चार चार, आठ आठ, दस दस लोग जाएंगे, अपनी नमाज पढ़ेंगे, नमाज पढ़ करके चले आएंगे। तो इतने सारे सहाबा दो दो चार चार करके जब रूम में जाएंगे, एक ही दरवाजे से दाखिल होना है, उसी दरवाजे से निकलना है, ताखिर होगी। चुनांचे इसमें ताखिर हुई। इसके बाद मसला आया कि कब्र कैसे खोदी जाए, बगली कब्र खोदी जाए या शिक वाली कब्र खोदी जाए। बगली कब्र तो अंदरूनी हिस्सा, शिक वाली कब्र के उसी कब्र में अंदर में एक छोटी सी कब्र खोद दी जाती है, शिक बना एक डेढ़ फीट का। ये दो कब्र में से कौन सी कब्र खोदी जाए? फैसला हुआ कि इन दो कब्र के दो माहिरीन हैं, एक हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह और एक हजरत अबू तलहा अंसारी। इन दोनों को बुलाने के लिए भेजा जाए, जो जल्दी आ जाएंगे वो अपनी कब्र खोद लेंगे। चुनांचे दोनों के लिए दो कासिद भेजे गए। लेकिन जब अबू तलहा अंसारी तो चले आए, हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह अपने घर पर नहीं थे, वो नहीं मिले। इसकी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र बगली खोदी गई। हजरत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला आए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र बनाई। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तारीख वफात और अल्लाह के रसूल की तारीख विलादत, फिर अल्लाह के रसूल की पूरी सीरत, ये ज़रूरी है कि हम और आप पढ़ें। हर एक मुसलमान का लाजमी हिस्सा है, वह अपने आप के लिए, अपने लिए वाजिब और फ़र्ज समझे कि हम अल्लाह के रसूल की सीरत से, अल्लाह के रसूल के उसमें से वाकिफ़ हों। छोटी बड़ी बहुत सारी किताबें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर मिलती हैं, हल्की उर्दू में भी मिलती है। आप रहमतुल्लिल आलमीन पढ़ें, आप रहमत आलम पढ़ें, इसी तरह से सीरतुल नबी, इस तरह से छोटी बड़ी किताबें मौजूद हैं। आप अपने मोतबर उलमाए दीन से, जिनसे आपका दिल भरे, उनसे राबता कीजिए, उनसे छोटी किताबें लीजिए अल्लाह के रसूल की सीरत पर, उसे पढ़िए। और इस महीने को कम अज़ कम ये महीना तारीख विलादत, तारीख वफात, हम इस महीने में कोई किताब लेकर के मुकम्मल किताब का मुताला करें। अगर हर साल हम इस तरह से मुकम्मल एक किताब का मुताला कर लेंगे तो हमें बेहतरीन इल्म हासिल हो जाएगा अल्लाह के रसूल की सीरत पर। अब बहुत सारी मालूमात का खजाना आपके ज़हन और दिमाग में जमा हो जाएगा। अल्लाह ताला हम सबों को कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक नसीब फरमाए।